आजिठु बढ़िबो वर्षा 8 तारिख जाए सारा राज्य में वर्षा बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा। आज राज्य में प्रबल वर्षा आसंता 8 तारिख जाए सारा ओडिशा रे वर्षा सह प्रबल अति प्रबल वर्षा संभावना थिबा बेले समस्त जिला को चेतावनी देछि विभाग। 10 तारिख जाए वर्षारू निस्तार नाही बोली पूर्वानुमान करिछि पाणीपाग विभाग। पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर घूर्णिबलय सक्रिय थिबा बेले आज सारा राज्य में वर्षा संभावना रहिछि। मयूरभंज में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबार संभावना अच्छी। सेहीपरि आसंता काली मध्य सारा राज्य में वर्षा संभावना रही। काली पई मयूरभंज एवं केन्दुझर जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायथा बेले बाकी समस्त जिला पई येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। आसंता 24 घंटा मध्य मयूरभंज जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं ऑरेंज अलर्ट जारी होता बेले 13टी जिला मालकानगिरी, कोरापुट, कलाहांडी, नवरंगपुर, रायगड़ा, कंधमाल, गंजाम, गजपति, नयागढ़, केन्दुझर, नुआपड़ा, झारसुगुड़ा और सुंदरगढ़ रे बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा संभावना थिबारु येलो अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग। सेहीपरि अवशिष्ट 17टी जिल्ला रे बिजुली घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा हेबार संभावना सह घंटा प्रति पवन वेग 30 रु 40 किलोमीटर हेबार संभावना थिबा बेले येलो वार्निंग देछि पाणीपाग विभाग। 7 तारिख बेलकु पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर, उत्तर आंध्र एवं दक्षिण ओडिशा उपकूल पाखरे एक घूर्णिबलय सृष्टि होई पारे। यह घनीभूत होई 9-10 तारिख बेलकु लघुचापर रूप नेबार संभावना रही। ब्यूरो रिपोर्ट, ओटीवी डिजिटल।